Welcome back. It is Sakshi Malik trending all the way on the social media as well as she scripts history, getting India's first medal at the Olympics, the first Indian wrestler to win an Olympic championship. You have Sakshi Malik getting messages from Sushil Kumar. She has done what no Indian girl has done before, a real hero, Sakshi Malik. You have set a path for many to follow. Sakshi Malik, while speaking to India Today, also saying that I knew that medal is waiting for me. Manoj Bajpayee, the actor, also saying the entire nation is rejoicing at your achievement. You have Virendra Sehwag saying Sakshi Malik is a reminder of what can happen if you don't kill a girl child. This, I felt, was the most powerful message, because what Virendra Sehwag is saying is that there are women power now on the rise. Kiran Rijiju, what a sweet win for India on the Raksha Bandhan Divas as well. Boria Mazumdar is with us from Rio, who spoke to Sakshi Malik. Now, Boria, when you were speaking to her, I tried to point out this very interesting comment that you made, that Sakshi Malik wanted to be a champion, because initially she wanted to board a plane and she wanted to tour the world, and that was her dream, and which led her to be a wrestler. Absolutely, absolutely. You know, I was having a fairly longish conversation, and that's what she said. I was totally taken aback. I mean, it was a great story for me. I mean, it was a great story. That imagine what a dream is like, and then when the dream gets fulfilled, I actually told her that now you can buy a plane, the nation will give you a plane, but imagine the amount of money you will get, and you will have free first class tickets for the rest of your life. I mean, you fulfilled your dream in 10 seconds, and she deserves to. I mean, those 5 bouts are grueling bouts right through the day to come back for the repechage and then beat the Mongol, beat the Kyrgyzstan opponent, and then win the medal for India. Imagine the pressure after Vinesh Phogat. All said and done, this has been an absolutely incredible performance from Sakshi Malik. 4 months back, she was not even sure she'll compete in the Olympics. And now, today, at this point in time, it's 1 a.m. here in Rio, Sakshi Malik, one medal winner from India, and she's made it. You know, hopefully PV Sindhu will make it, hopefully the others will make it, hopefully girl power, what you're celebrating, will be on the rise with Sindhu as well. And we're crossing our fingers for that. Boria, we'll let you go. Have a good night's sleep. Thank you for joining us on this special edition of First Up, but you stay with us. We're calling a Sultan Sakshi here. We have Shobhit and Ashwini, who continue to be with us, as Sakshi Malik has broken the jinx this Rio, winning the bronze medal in 58 kg wrestling category. Also, the first Indian athlete, who's a female athlete, to do so at Olympics. We are joined with Sakshi's mother, Sudesh Malik, who is with us from Rohtak. A proud moment for the entire family. We were speaking to her father and sister earlier, and mother is now joining us. Sudesh ji, bahut bahut badhaiyan aapko. Aap India Today ke saath hain is waqt. आपकी आखिरी बार जब साक्षी से बात हुई थी तो उसने कहा था, मम्मी मैं बहुत खुश हूँ, मैंने अपने देश का नाम ऊंचा करा है. तो ये जीत जो है उसने देश के नाम दी है. जी, आप कुछ बताना चाहेंगी हमें उसके बारे में? जी बिल्कुल, वो बहुत खुश थी, और जो उसने इस मेडल के लिए जो अपना हार्ड वर्क किया है, जो सुबह शाम उसने 3 घंटे शाम को जो प्रैक्टिस की है, और उसके लिए उसने बहुत मेहनत की इस मेडल के लिए, और जो इसका एक सपना था कि मैं ओलंपिक में मेडल लेके आऊँ, वो सपना आज इसका पूरा हो गया. लेकिन जो एक और भी सपना इसका कि मैंने अब इंडिया के लिए गोल्ड ही मेडल देना है, तो 2020 में ही वो अपना ये गोल्ड वाला जो उसका सपना है वो भी पूरा करके दिखाएगी, और अपना पूरा हार्ड वर्क करके पूरी कोशिश करेगी. सुदेश जी, तो ये अच्छी बात है कि उनकी जो आकांक्षाएं हैं पूरी स्वर्ण की तरफ है, पर पूरा भारत आज गर्व से साक्षी का नाम कह रहा है. वो सुल्तान साक्षी है, वो सबके लिए एक सुल्तान साक्षी है आज. पर आप ये बताइए, साक्षी ने जब शुरुआत करी थी तो उनका सपना था जहाज में बैठने का, पूरी दुनिया घूमने का, और वो किस तरह से सपना साकार हुआ है आज? जी हाँ जी, उसका एक सपना था, जैसे वो जब छोटी थी तो सुनती थी कि जो खिलाड़ी होते हैं वो एरोप्लेन में बैठ के जाते हैं, तो उसने ये सोचा कि ये सपना जो एरोप्लेन में जाने का है, ये भी मैं अपना पूरा करूंगी. तो उसने अपना गेम चुना, और एक सपना जो था इसका एरोप्लेन में बैठने का, वो उसका पूरा हो गया. अब तो ये कहती है कि वो एरोप्लेन में वो बैठ ही जाती है 2-3 महीने में, तो ये कहती है मेरे लिए वो एरोप्लेन नहीं है, मेरे को तो ऐसे रहता है जैसे मैं बस में बैठ के कहीं चली गई और आ गई. वो सपना तो उसका काफ़ी पहले ही पूरा हो चुका था.
जी, पर आपके सपने के बारे में बात करते हैं कि आपने किस तरह से साक्षी के सपनों के लिए अपनी कुर्बानियां भी दी हैं। एक माँ ही जान सकती है कि किस तरह की कठिनाइयों से गुजरना पड़ता है एक ओलंपियन को तैयार करने के लिए। पेरेंट्स का तो अपने बच्चे के लिए हमेशा ही हार्ड वर्क रहता है, अगर बच्चा मेहनत करे तो और ज़्यादा लगन रहती है पेरेंट्स को कि उसके लिए जो खाने पीने का है या कोई और कोई काम है उसके लिए करने के लिए तैयार हैं। तो बस ये हार्ड वर्क तो बच्चे को करना है, पेरेंट्स ने तो उसका जो आगे अगर बच्चा चलता हो पीछे पेरेंट्स चलता है, अगर बच्चा ही ना मेहनत करे तो पेरेंट्स क्या करे। लेकिन हमारी साक्षी ने इतनी मेहनत की है, उसने जो मेहनत की है उसके साथ साथ हमारी भी उसकी लगन रही है कि साक्षी जो अपना हार्ड वर्क कर रही है उसके साथ साथ उसके खाने पीने का और इवन दोनों टाइम शेड्यूल बनाना किस टाइम क्या खाना है, किस टाइम पानी, किस टाइम उसको प्रोटीन विटामिन मिनरल्स इवन कैलोरी वगैरह का सब चीज़ों का ध्यान रखते हुए मैंने शेड्यूल बना रखा था, उसको वो खिलाती थी मैं। मैम आप बताएंगी हमारे व्यूअर्स के लिए कि साक्षी ने ये रेसलिंग एज अ स्पोर्ट कब लिया, उनका सफ़र बताएंगी बचपन से ओलंपिक पोडियम तक, और जब उन्होंने रेसलिंग एज अ स्पोर्ट लिया आपने उनको इनकरेज करा इतना फिजिकल स्पोर्ट लेने के लिए? वो उसको 10 साल हो गए स्पोर्ट्स में जब वो गई, तो 10 साल पहले गई थी वो, और उसने अपना बस रेसलिंग मैंने गेम्स तो उसको कई दिखाए थे जैसे एथलेटिक्स है जिमनास्टिक है और रेसलिंग दिखाया, तो उसको रेसलिंग ही पसंद आया तो उसने अपना रेसलिंग स्पोर्ट्स चुना है। जी, अच्छा, जी हमारे साथ अर्जुन अवॉर्डी अश्विनी नाचप्पा भी हैं, वो आपसे बात करना चाहती हैं। अश्विनी गो है जी। मैं ये कंग्रेचुलेशंस टू द एंटायर फैमिली, और मैं ये पूछना चाहती हूँ कि जब साक्षी ने शुरुआत की आपको क्या दिक्कतें आए थे, क्योंकि हरियाणा में यू नो द गर्ल चाइल्ड इज़ नॉट टेकन केयर ऑफ, सो व्हाट वाज द डिफिकल्टीज यू फाउंड? सो सुदेश जी वो ये पूछना चाहती है कि एक महिला होते हुए जब साक्षी को आपने एक बेटी जो है उसको किस तरह बढ़ावा दिया? ये जो एक पहले होता था कि लड़कियों को आगे ना जाने दे, लड़के बेटे को ज़्यादा रखे और बेटी को कम रेफरेंस दे, लेकिन मैंने अब हमारा जो इंडिया है हमारा देश है वो बदल चुका है, उस एक हमारा नारा आ गया है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और बेटी खिलाओ, तो हमने बेटी पढ़ानी है और बचानी है और उसको खिलाना है। जैसे साक्षी अपने पढ़ी है और बची भी है और खेल भी आज उसने झाओ पहुंची है, जो मेडल लेके आई है वो इंडिया के लिए लेके आई है, और ये बेटी पढ़ाओ और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो बेटी खिलाओ का जो नारा है ये बहुत ही हमारा हमारे रूरल में हमारे अर्बन में सब लड़कियों के साथ। सुदेश जी आपको किस तरह की मदद मिली थी प्रशासन की तरफ से भी, क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि एक फाइटर को बनाने के लिए पूरा फैमिली योगदान देता है, गांव योगदान देता है, सब इकट्ठे आते हैं, पर प्रशासन की तरफ से कहीं ना कहीं चूक रह जाती है, तो इस वक्त आप अगर कुछ बताना भी चाहेंगे किस तरह से प्रशासन अपनी गलतियां भी सुधार सके। जी जी जी, हमारी सरकार ने वैसे तो खेलों में बहुत बढ़ावा दिया है और बहुत प्रोत्साहन राशि दी है, और अभी हमारे जे मैं ओलंपिक के लिए 6 करोड़ और 4 करोड़ और 2.5 करोड़ तीनों मेडल के लिए अलग अलग इन्होंने अमाउंट बनाया है, बाकी जो इनके जो दूसरे अवार्ड होते हैं जैसे इंटरनेशनल का है नेशनल का है या स्टेट का है उस अवार्ड के लिए मैं ये कहती हूँ अगर बच्चे को जिस टाइम वो नेशनल या स्टेट लेवल का कोई भी अवार्ड लेके आता है तो उसको इवन 2 या 3 महीने के अंदर मिल जाए तो ठीक है, उसमें हमारे बच्चे इम्प्रूवमेंट भी होगी, उनको वहाँ से प्रशासन से उसको खुराक भी मिलेगी और उनका जो खर्चा पानी वो भी चलता रहेगा। ये हमारा अवार्ड थोड़ा सा लेट हो जाता है, मैं थोड़ी सी ये प्रशासन को या हमारे सरकार को ये जरूर कहना चाहूँगी, क्योंकि मैं सरकार से लिख रखती हूँ कि हमारी सरकार कहना चाहूँगी जो हमारे बच्चे बाहर से मेडल वगैरह लेकर आते हैं उनको जो प्रोत्साहन राशि है ना वो थोड़ी सी टाइम पे दी जाए, ठीक है, क्योंकि ये मैंने फेस किया है, मैंने खुद अपने कागज तैयार करवा के मैंने खुद चंडीगढ़ बैठे हैं, हमारे चंडीगढ़ एक सुरेंद्र दांगी होते थे, ये मेरी 4-5 साल पहले की बात है, मेरे कई अवार्ड रुके पड़े थे साक्षी के वो मैंने निकलवाए हैं, क्योंकि एक बच्चे के साथ तो पेरेंट्स मम्मी हो या पापा हो भाई का होना बहुत जरूरी है, अगर एक खिलाड़ी अपना इस 2 अवार्ड के मेडल लेके आया है अगर उसके लिए पीछे पीछे घूमे कभी फार्म भरे और पैसे के लिए पीछे घूमे तो वो बच्चा अपना खेल का पूरा नहीं दे पाता, उस बच्चे को फ्री रहना पड़ेगा,
दूसरा उसके पेरेंट्स उसका साथ देंगे और वो उसके लिए काम करेंगे, काम उनको करना पड़ेगा, बच्चे को खेलना पड़ेगा। तो मेरे को लगता है कि हमारे हरियाणा के जो मेडल है ना वो पीछे नहीं रहेंगे, जितने भी इंडिया में मेडल हैं तो हरियाणा के ज्यादा रहेंगे उस काउंटिंग में जो इंडिया के मेडल आएंगे। तो मैं थोड़ा ये कहना चाहती हूँ जो बच्चों की जो प्रोत्साहन आती है वो टाइम पे मिले, वो टाइम पे मिले और टाइम पे बच्चे यूज करें और उनके जो खाना खुराकी है जो है, क्योंकि एक खिलाड़ी के लिए खर्चा बहुत होता है, वो मैंने फेस किया है कि एक खिलाड़ी के लिए कितना खर्चा होता है। एक खिलाड़ी के लिए अगर बच्चे को पूरी खुराक चाहिए तो मैं बता सकती हूँ आपको 35 से 40 हज़ार रुपये मैंने साक्षी के ऊपर खर्च किया है और सरकार ने भी अवार्ड दिए हैं और मेरे घर में भी भगवान की दया से खूब अच्छा, मतलब मेरा जो बैकग्राउंड है, मेरा इकोनॉमिक्स जो है वो मेरा। आखिरी सवाल आपसे अश्विनी और हमारी दोनों तरफ से कि जब इन्होंने बचपन में रेसलिंग लिया था तो स्टडीज और स्पोर्ट्स को दोनों कैसे मैनेज करा इन्होंने? जी, पढ़ाई और खेल के बीच में उन्होंने किसको चुना? खेल के साथ साथ पढ़ाई भी चलती रही, क्योंकि ज्यादातर देखा जाता है कि माँ बाप सोचते हैं कि पढ़ाई पे ज्यादा जोर दिया जाए और खेल पे नहीं दिया जाए। नहीं, स्टार्टिंग जब उसने की, मैंने कहा बेटा आप एजुकेशन में बहुत अच्छे हो, मैं आपको एक इंजीनियर या डॉक्टर बनाऊंगी। उसने कहा मम्मी मेरी पढ़ाई भी मेरे साथ साथ रहेगी और मैं खेल में भी रहूंगी। आज उसने 10th 12th बीए एमए और उसने एमपीएड और बीपीएड किया है, 70% अब उसने आज तक मार्क्स लिए हैं, उसकी एमपीएड और बीपीएड कंप्लीट हो चुकी। उसने पढ़ाई में भी अपना बेस्ट दिया और अपना इस गेम्स में बेस्ट दिया है। जी हमसे बातें करने के लिए शुक्रिया, हमसे जुड़ने के लिए शुक्रिया। आपने बहुत अच्छी तरह से और सजीक तरीके से हमें बताया कि किस तरह आपकी राह रही है और हम ये भी दुआएं करेंगे साक्षी को स्वर्ण पदक जल्दी मिले और वो भारत का नाम इसी तरह ऊंचा करती रहे। थैंक यू हमारे साथ जुड़ने के लिए अश्विनी। शोभित स्टिल विद अस। अश्विनी, डिड यू आल्सो फेस सिमिलर डिफिकल्टीज व्हेन यू वर ट्राइंग टू मेक योर नेम इन द स्पोर्ट एज वेल? यू बीन एन अर्जुना अवॉर्डी, डिड यू आल्सो फेस सिमिलर काइंड ऑफ रोड ब्लॉक्स, नॉट गेटिंग एड ऑन टाइम एंड दिली डैलिंग एंड दैट नीड्स अ स्पोर्ट्स ओवरऑल? इन आवर डे स्पोर्ट्स वाज यू नो never considered an option at all, and especially for girls getting into the field. But as Sakshi's mother rightly said, encouragement begins at home, and when parents encourage, I mean the child can really perform to the ultimate goal. So for me also it's been the same kind of rough road ahead. You get recognition in our country only when you achieve a certain level, and only then accolades come in, you know. Till such time it's sheer hard work and sacrifice from the home. So absolutely, there is no government, there's no friends, there's nobody. It's just your family members that support you, your mom and dad that believes in you and supports you financially, emotionally, and only once you reach on top do we get all this that you see today. Well, we hope to change that as well. Ashwini, Shobhit, continue to be with us. We take a very short break. This is an interesting edition of First Up. You don't have to go anywhere because we're coming after this. Well, our mother wanted Sakshi to be a doctor or engineer. She chose sports. Her family supported her all the way. And now, after winning the bronze medal for India at Rio, she's not satisfied. She wants to win the gold. Here's how Sakshi started her journey as a champion. She wanted to board a plane and go around the world. That's why she chose wrestling. More about that with Boria Mazumdar. Sakshi Malik spoke exclusively to India Today after her winning bout. 1 billion plus people, one Olympic medal. Here's the winner. May I please see the medal? Please dikhaye. Sakshi Malik, Olympic medalist. Kaise lag raha hai? बहुत अच्छा लग रहा है, ये अब तक की मेरी बेस्ट फीलिंग है और इसे पाने के लिए मैंने 12 साल रेसलिंग को दिए हैं, दिन रात मेहनत की है, तो ये मैंने अपना सपना जो सबसे बड़ा था वो आज पूरा किया है। जी साक्षी, ये ट्राइकलर लेके ओलंपिक मेडल लेके घूमना भागना, वो जरा इमोशंस डिस्क्राइब कीजिए। सर ये मेरा बहुत बड़ा सपना था, सपनों में भी आता था कई बार कि मैं फ्लैग लेके भाग रही हूँ इंडिया का। आज से पहले ऐसा नहीं हुआ, कॉमनवेल्थ गेम्स में भी मेरा सिल्वर था तो सिल्वर वाले को ऐसा चांस नहीं मिलता, तो ये मेरा बहुत मतलब दिल की इच्छा थी कि मैं कभी इंडिया का फ्लैग लेके भागूं। और आज मुझे सुबह से ये था कि मेडल है तेरे हाथ में और तुझे अपनी जो सारी मन की है वो सब पूरी करनी है। तो For our viewers, 6 minutes is what Sakshi Malik gets to win that. 5 minutes 47 seconds she was down. आपने 5 minute 50 seconds में वो point लिया। हम लोग सब pressure में पागल हो रहे थे। Obviously आपको क्या लग रहा था? 5 minutes 50 seconds, 10 seconds to go.
क्योंकि मैंने उन 10 सेकंड्स में भी हार नहीं मानी थी. 5-5 का स्कोर था, बस ये था कि 10 सेकंड में कुछ ना कुछ करना है, फिर तो मेडल हाथ से जा रहा है. तो मैंने 10 सेकंड में अपना मतलब जीत. हाँ, सच्ची में बहुत कुछ चेंज हो गया और 10 सेकंड्स ने बहुत कुछ बदल दिया.